बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये P0300 रैंडम सिलेंडर मिसफायर का कोड बहुत सी गाड़ियों में आता है। ये जैपनीज़ गाड़ी में बहुत ज़्यादा आता है और ये मेरे पास गाड़ी थी निसान की विंग रोड, तो इसमें भी यही कोड आ रहा था। तो मैंने उसे फ़िक्स किया, सॉल्व किया, तो सोचा कि आप दोस्तों के साथ भी शेयर कर दूँ। तो ये आप इसके प्लग की कंडीशन देख रहे हैं, इसका प्लग बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है, ये आप देख रहे हैं। तो मैंने इससे कैसे सॉल्व किया वो आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसके सिम्टम, जो गाड़ी में अगर ये कोड आ जाए तो क्या गाड़ी क्या करती है, गाड़ी में मिसिंग आ जाती है और गाड़ी की जो पिक वगैरह वो बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो गाड़ी की जो है, जब आप ब्रेक लगाते हैं तो गाड़ी बंद भी हो जाती है। तो उसमें ज़्यादातर मेन फॉल्ट जो है उसके प्लग वगैरह का होता है। उसकी कोयल जो होती है, इग्निशन कोयल, उसका भी मसला आ जाता है। तो अक्सर ज़्यादातर ये होता है कि मैनी फ्यूल जब मकैनिक वगैरह उतारते हैं तो उसमें जो उसका रिंग होता है, जो उसका एक गैस्केट लगा होता है, वो भी प्रॉपर ना बैठे तो तब भी ये मसला आ जाता है। तो ये निसान की जो विंग रोड थी मेरे पास आई, इसका भी यही इशू आ रहा था। इसमें भी उन्होंने मैनी फ्यूल इसका उतारा हुआ था, तो उसका जो गैस्केट था उसमें से हवा जो लीकेज हो रही थी हवा की, तो वो प्रॉपर तरीके से नहीं था लगा हुआ। इसी वजह से वो इसमें रैंडम सिलेंडर मिसफायर का कोड आ रहा था। तो जब उसे प्रॉपर तरीके से लगाया और प्लग वगैरह चेंज किया तो इसका जो ना वो क्लियर हो गया था। फॉल्ट जो रैंडम सिलेंडर मिसफायर का कोड आता है वो क्लियर हो गया था। अक्सर निसान की गाड़ी जो विंग रोड है, इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसका मैनीफ्यूल्ड ऊपर से उतरता है तो फिर इसके प्लग वगैरह चेंज या कोयल चेंज हो जाती है। तो ये इसकी थ्रॉटल बॉडी की फिर बाद में कैलिब्रेशन होती है। अगर आपको उसकी थ्रॉटल बॉडी को ओपन कर दें, अगर बीच में से जो उसकी जो टिक्की वगैरह है उसे आप ओपन करके खोल के अगर आप उसकी सफाई करेंगे तो इसकी फिर कैलिब्रेशन आपको करनी पड़ेगी। तो इसकी अगर आपके साथ भी ऐसा मसला आ जाए, इसकी फिर रेस अप डाउन जो है ना ऊपर नीचे होती रहती है अगर इसकी कैलिब्रेशन ना करें। तो अगर आपके साथ भी ये मसला ये गाड़ी आपके पास आए विंग रोड वगैरह, तो अगर आपके पास स्कैनर नहीं है तो आप ऐसा करें कि आप इसको कैलिब्रेशन, अगर आपका स्कैनर नहीं है आपके पास तो आप इसकी फिर थ्रॉटल बॉडी को वैसे ही वॉश करें, इसको अंदर से खोले बगैर, क्योंकि अगर आप उसे ओपन कर देंगे तो फिर आपको फिर कैलिब्रेशन करनी पड़ेगी। तो ये आपके साथ ये कैलिब्रेशन का प्रोसेस शेयर करता हूँ। ये मेरे पास लॉन्च स्कैनर है, इसके साथ हम इसकी कैलिब्रेशन करेंगे। ये आप इसके आरपीएम देख रहे हैं अप डाउन, ये 700-800 पे जाके फिर 1300-1400 पर चले जाते हैं। ये अप डाउन करती रहती है गाड़ी। तो ये निसान की विंग रोड में और जितनी भी जैपनीज़ गाड़ियाँ हैं जो आ रही हैं, अब नई गाड़ियाँ या पुरानी गाड़ियाँ, जैपनीज़ ज़्यादातर गाड़ियों में उनमें ये प्रॉब्लम है कि अगर आप उनकी थ्रॉटल को ओपन करेंगे तो फिर आपको उसकी कैलिब्रेशन भी करनी पड़ेगी। तो बेहतर है कि अगर आपके पास स्कैनर नहीं है तो आप उसकी फिर कैलिब्रेशन नहीं कर सकते, तो आप उसकी थ्रॉटल को अंदर से जो उसकी टिक्की वगैरह होती है उसे खोले बगैर ही उसकी सफाई कर दें। तो रैंडम सिलेंडर मिसफायर का कोड उसकी ऑक्सीजन सेंसर के जो है अगर सही ना हो तो फिर भी आ जाता है। अगर उसमें उसकी कोयल भी ख़राब हो फिर भी आ जाता है, उसके स्पार्क प्लग ख़राब हो फिर भी आ जाता है। तो गाड़ी में मिसिंग बहुत ज़्यादा आ जाती है। जब आप ये गाड़ी चलाते हैं तो उसकी पिक कम हो जाती है। अगर ब्रेक वगैरह या क्लच को वगैरह को भी पकड़ें तो फिर भी वो गाड़ी बंद हो जाती है या बंद होने को आती है, अक्सर ऐसा होता है। तो इसे आप सबसे पहले फिर आप उसकी कोयल, उसके प्लग वगैरह उसकी को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इंशाल्लाह आने वाले वीडियो में और भी इन्फॉर्मेशन आप दोस्तों के साथ लेकर आऊँगा। तब तक अपना ख्याल रखें और अपने दोस्तों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।